नमस्कार, आप જોઈ રહ્યા છો ન્યૂઝ 18 ગુજરાતી, આપની સાથે હું છું પ્રીતિ. તો નજર કરીએ સમાચાર સુપરફાસ્ટ પર. પીએમ મોદીએ બનાસકાંઠાને આપી મોટી ભેટ. પીએમ મોદીનું બનાસકાંઠામાં થયું ભવ્ય સ્વાગત. દિયોદરમાં લોકોએ પીએમ મોદી પર પુષ્પવર્ષા કરી. પીએમ મોદીએ બનાસકાંઠાને આપી મોટી ભેટ. દિયોદરમાં બનાસ ડેરીના પ્રોજેક્ટનું લોકાર્પણ. ચાર વિવિધ પ્રોજેક્ટની પીએમએ આપી ભેટ. કાર્યક્રમમાં મુખ્યમંત્રી ભૂપેન્દ્ર પટેલ, સીઆર પાટીલ પણ ઉપસ્થિત રહ્યા. પીએમ મોદીએ બનાસ ડેરી પ્લાન્ટનું લોકાર્પણ કર્યું. બનાસ ડેરીના ચાર અલગ અલગ પ્રકલ્પોનું લોકાર્પણ કરાયું. ગોબર ગેસ પ્લાન્ટ અને બાયો સીએનજી સ્ટેશનનું લોકાર્પણ. કાર્યક્રમમાં મુખ્યમંત્રી ભૂપેન્દ્ર પટેલનું જનતાને સંબોધન. કહ્યું, અહીં સોનાનો સૂરો ચૂક્યો હોય તેવો આનંદ. બનાસકાંઠામાં વિકાસનો ઉત્સવ. ઉત્તર ગુજરાતને ઉત્તમ ગુજરાત બનાવવાનો પીએમનો સંકલ્પ. પીએમ મોદીએ સંબોધન આપતા કહ્યું કે આ પ્રોજેક્ટ પારંપરિક શક્તિનું ઉત્તમ ઉદાહરણ. બનાસ ડેરીના કારણે ખેડૂતો પશુપાલકોની આવકમાં વધારો. બનાસ ડેરી ખેડૂતોને સારા ભાવ આપે છે. બનાસ ડેરી દેશભરમાં આવા પ્લાન્ટ્સ લગાવાશે. કથિરમાંથી કંચન અભિયાનને વેગ મળશે. આવા પ્રયાસોથી ગ્રામ્ય અર્થવ્યવસ્થા મજબૂત બનશે. બનાસ ડેરીથી બનાસકાંઠાનું ભાવિ ઉજ્જવળ. દેશમાં વર્ષે 8.5 લાખ કરોડના દૂધનું ઉત્પાદન. જામનગરથી સાંજે પરત ફર્યા બાદ પ્રધાનમંત્રી મોદી અમદાવાદમાં કરશે રોડ શો. તેમની સાથે મોરિશિયસના પીએમ પણ રોડ શોમાં જોડાશે. કુત્સલ સર્કલથી ઇન્દિરા બ્રિજ સુધી યોજાશે પીએમ મોદીનો રોડ શો. રોડ શોની તૈયારીઓની જવાબદારી એમસીના ડેપ્યુટી મ્યુનિસિપલ કમિશનર અને ઇન્ચાર્જ ડેપ્યુટી મ્યુનિસિપલ કમિશનરને સોંપાઈ છે. એરપોર્ટ કુત્સલ સર્કલથી તાજ સર્કલ થઈ હાંસોલ બ્રિજ સુધીના રોડ રિસરફેસ કરાયો. તો પાર્કિંગ પ્લોટ પર પાણીની વ્યવસ્થા પણ કરાઈ. એરપોર્ટ સુધી પહોંચવા પ્રશાસનો માટે બસોની વ્યવસ્થા કરાશે. સ્કૂલ બોર્ડને વિદ્યાર્થીઓને રોડ શોમાં લાવવા લઈ જવાની જવાબદારી સોંપાઈ. રોડ શોને લઈને એરપોર્ટની બંને બાજુએ સ્ટેજ અને રોડ શોના રૂટની બંને બાજુએ વ્યવસ્થા કરાઈ. રોડ શો દરમિયાન મેડિકલ ફર્સ્ટ એઇડ કિયોસ્ક બનાવશે. જુદા જુદા સ્થળો પર ફાયર અને ઇમરજન્સી વિભાગ તૈયાર કરાયો. રોડ શો દરમિયાન સાંસ્કૃતિક કાર્યક્રમ ગોઠવાયા. સાંજે 5 વાગે તમામ અધિકારીઓને રૂટ પર પહોંચી જવા આદેશ. પ્રધાનમંત્રી મોદી બનાસ ડેરીના લોકાર્પણ બાદ જામનગરમાં ડબ્લ્યુએચઓના ગ્લોબલ સેન્ટરનું શિલાન્યાસ કરશે. જામનગરના આયુર્વેદ કેમ્પસમાં હંગામી સેન્ટરની વ્યવસ્થા માટે બિલ્ડિંગનું નિર્માણ. પ્રધાનમંત્રી મોદી આગામી 20 એપ્રિલે દાહોદના ખરોડથી હાફેશ્વર પ્રોજેક્ટનું લોકાર્પણ કરશે. નર્મદાના નવા નીરથી દાહોદના શિવાડાના 285 ગામને ફાયદો થશે. આ યોજનાથી છોટાઉદેપુરના 58 ગામો અને એક નગરને પીવાનું શુદ્ધ પાણી મળશે. દાહોદમાં પ્રધાનમંત્રીની ઉપસ્થિતિમાં યોજનારા આદિજાતિ મહાસંમેલનની તૈયારીની આખરી ઓપ અપાયો. સચિવ કક્ષાના અધિકારીઓ સહિત 115 જેટલા અધિકારીઓ કાર્યક્રમની વ્યવસ્થા માટે જોડાયા. પ્રધાનમંત્રી મોદી દાહોદ જિલ્લામાં 1,279.64 કરોડના વિકાસકારોનું લોકાર્પણ કરશે, જ્યારે 550 કરોડના કારણનું ખાતમુહૂર્ત કરાવશે. પીએમ મોદી રેલવેને લગતી મહત્વની જાહેરાત પણ કરશે. મોરબીના વાંકાનેર માર્કેટિંગ યાર્ડમાં યોજાયેલી ચૂંટણી મામલે 28 મતોની ગણતરી કરાઈ. 3 મંડળીના 31 મત માટે હાઈકોર્ટમાં ચાલતી હતી મેટર. 31માંથી 28 મતની ગણતરી માટે મંજૂરી મળી હતી. આગામી 14 જૂનના રોજ હાઈકોર્ટમાં મુદ્દત. સુરતના અડાસણમાં રામાનંદાચાર્ય સંસ્કાર સરિતા વિદ્યાલયની માન્યતા 31 મેથી રદ. પ્રાથમિક શિક્ષણ નિયામકના નિર્ણયથી વિદ્યાર્થીઓની હાલાકી. વિદ્યાર્થીઓના અભ્યાસને અસર ન થાય તે માટે નજીકની સ્કૂલમાં વિદ્યાર્થીઓના સ્થળાંતરના આદેશ. શાળા સંચાલકો દ્વારા મકાનના ભાડા કરાર. રમતગમતના મેદાનની સુવિધાનો અભાવ. સંચાલક મંડળના ઠરાવ અને બેંક એકાઉન્ટની માહિતીમાં ગેરરીતિના પગલે આ નિર્ણય લેવાયો. અમદાવાદમાં નવજાતના જન્મ બાદનો વિચિત્ર કિસ્સો સામે આવ્યો. માતાના ગર્ભમાં જ બાળક મળકરી પી જતા તેને આઈસીયુમાં દાખલ કરાયું હતું. ડોક્ટરોની અથાગ મહેનત બાદ બાળકને 5 દિવસની સારવાર આપ્યા બાદ નવજીવન બક્ષવામાં આવ્યું. પાટણના રાધનપુરમાં રખડતા ઠોરી 18 વર્ષીય યુવકનો ભોગ લીધો. આખલા યુવકને અડફેટે લેતા યુવકનું ઘટનાસ્થળે મોત. આખલાના આતંકથી શહેરીજનોમાં ભયનો માહોલ. રાજકોટ જિલ્લાના ખીરસરા ગામમાં લીંબુની ખેતી કરતા ખેડૂતોની હાલત કફોડી. લીંબુની માંગ સામે ઉત્પાદન ઓછું, જેને કારણે લીંબુના ભાવમાં ઉછાળો. કિલો લીંબુના ભાવ 300ને પાર પહોંચ્યા, જ્યારે હજુ પણ લીંબુનો ભાવ વધે તેવી શક્યતાઓ. ભરૂચમાં ભાજપની મહિલા નગરસેવિકાના પતિએ 2 લોકો પર હુમલો કર્યો. અંગત અદાવતમાં ચપ્પુથી હુમલો કરાયો. બંને ઇજાગ્રસ્તોને સારવાર માટે હોસ્પિટલ ખસેડાયા. અમદાવાદના યુવક સાથે 2000ની છેતરપિંડી. જામનગરના એસપી પ્રેમસુખ ડેલુના નામે ઇન્સ્ટાગ્રામ પર ફેક આઈડી બનાવી છેતરપિંડી. પ્રેમસુખ ડેલુના વિવિધ ફોટા પોસ્ટ કરી મિત્રો બનાવાયા.
आ मित्रोमांथी अमदावादना युवकने मेसेज करी 5000 रूपियानी मांगणी कराई। युवके 2000 रूपिया ट्रांसफर कर्या। साइबर क्राइम पोलीसे तपास हाथ धरी। अंकलेश्वर में यूपीएल कंपनी पास थे केमिकल पाउडर चोरी भेद उकेल आयो। चोरी में यूपीएल कंपनी बे कर्मचारी की संडोवणी। पुलिस 17,16,000 मुद्देमाल जप्त कर बे लोग की धरपकड़ की। गोधरा वडोदरा खड़की टोस नाका पास थी विदेशी दारू भरेली ट्रक झड़पाई। 47,40,000 की किमत विदेशी दारू झड़पायो। ट्रक चालक सहित बे लोग की धरपकड़। सुरेन्द्रनगर सायला पास थी दारू भरेली ट्रक झड़पाई। राजकोट क्राइम ब्रांच की टीमें बातमी आधार ट्रक झड़पी पाड़ी। 394 पेटी विदेशी दारू भरेली ट्रक सहित मुद्देमाल कब्जे कर ट्रक ड्राइवर की पूछपरछ हाथ धराई। बनासकांठा देवधर में टैंकर और ट्रेलर वच्चे अकस्मात। अकस्मात बाद बंने वाहनों में आग। वाहनों में आग लागता फायर फाइटर घटनास्थले पहुंचे आग काबू में लीधी। राजकोटना जेतपुर में सामान्य बाबते मारामारी की घटना। पाणी छाटवा जेवी सामान्य बाबत पर पड़ोसी वच्चे झगड़ो। मारामारी में बे व्यक्ति इजाग्रस्त थता होस्पिटल खसेड़ाया। पुलिसे तपास हाथ धरी। वडोदराना वाखोड़िया कोटंबी गामे मोड़े रात्रे हिट एंड रन की घटना। कार चालके बाइक ने अड़फेटी लेता बाइक पर सवार त्रण लोगों का मौत। कार चालक फरार। कार माथी पुलिस से मळ्यो मोबाइल फोन और दारू की बॉटलो। द्वारका खंभाळिया पोरबंदर हाईवे पर अकस्मात। कार और ट्रेक्टर वच्चे अकस्मात थता 2-3 लोगों ने सामान्य इजा। इजाग्रस्तों ने सारवार माटे होस्पिटल खसेड़ाया। आज दिल्ली सहित अनेक स्थलों हीटवेव की शक्यता। हवामान विभाग की आगाही अनुसार पंजाब हरियाणा में हीटवेव की संभावना। लोकसभा स्पीकर ओम बिरला वियतनाम प्रवासी। बंने देशों वच्चे संबंधों ने 50 वर्ष पूर्ण थया। ओम बिरला आज वियतनाम अग्रणी प्रमुखों ने मळशे। साथ ही वियतनाम राष्ट्रपति वडाप्रधान और संसद अध्यक्ष ने पण मळशे। जम्मू कश्मीर पुलवामा में आतंकी हुमलो। आतंकवादियों फायरिंग में एक रेलवे पुलिस जवान शहीद। हुमला में एक जवान घायल। आगामी त्यौहारों ने ध्यान में राखी सीएम योगी आदित्यनाथ नो मोटो निर्णय। यूपी पुलिस की रजाओ 4 मे सुधी रद्द। परवानगी विना धार्मिक सरघस काटवा पर प्रतिबंध। लाउडस्पीकर नो अवाज पण मर्यादित राखवा आदेश करायो। अलीगढ़ पुलिस से सपा नेता रूबीना खान विरुद्ध गुनो दाखिल कर लाउडस्पीकर उतारवाने लेने चौक्स समुदाय विरुद्ध विवादास्पद निवेदन आप गुनो नोधी तपास हाथ धरी। दिल्ली हिंसा आरोपी अंसार सलीम उर्फे चिकना पुलिस रिमांड लंबावाया। पुलिस दावो है कि भंगार शेख हमीदे उपद्रवियों ने खाली बॉटलों सप्लाय करती। शनिवार दिल्ली जाकिरपुरी में ओपन फायरिंग आरोपी सोनू शेख की धरपकड़। ओपन फायरिंग की तस्वीरों थी वायरल। दिल्ली हिंसा पर गृहमंत्री अमित शाह कड़क वलण। पुलिस अधिकारियों ने आप्यो कड़क कार्यवाही संदेश। कहू एवी कार्यवाही थवी जोईए जे उदाहरण बने। मोबाइल ने लते लीधो जीव। जबलपुर में डेटा रिचार्ज न थवाना कारण 14 वर्ष बाळके आत्महत्या करी। मजबूरी कारण मजूर पिता रिचार्ज न करी शक्या। रायपुर में गुनेगारों में पुलिस डर खत्म। रक्सल गैंगे युवती ने जाहिर में बेरहमी मार मार्यो। गभराट फैलावा वीडियो वायरल। बीजापुर और नारायणपुर में नक्सलवादियों उत्पात। बीजापुर में रेती खनन में रोकाये अनेक वाहनों में आग। नारायणपुर में ओरछा रोड पर रोड कापी ने रोड ब्लॉक कर। कमलनाथ ने अधिकारी कर्मचारियों ने चेतवनी। कहू 16 महीना बाकी दरेक नो हिसाब लेशे। भाजपा वर्तो प्रहार। मुंगेरी लाल सपना जोता कमलनाथ। मध्यप्रदेश इटारसी में चोरी शंका आधार बे लोग की बेरहमी पीटाई। घऊ चोरी की शंका आरोप में लोग मारियो ठोर मार। तपास बाद मालूम पड़ू बने खेडूत घऊ वेचवा आया था। देश में छेल्ला 24 कलाक में कोरोना केस में वधारो। नवा 1247 केस नोधाया तो एक व्यक्ति कोरोना की मौत। तो 928 लोग थया स्वस्थ जारी 11,000 थी वधु एक्टिव केस। महाराष्ट्र में 24 कलाक में 59 नवा केस सामने आया। राज्य में छेल्ला 24 कलाक में एक पण दर्दी नुं मौत नहीं। महाराष्ट्र में कोरोना 634 एक्टिव केस नोंधाया। तो कर्नाटक में 24 कलाक में नवा 53 केस नोंधाया। जारे एक पण व्यक्ति नुं मौत नहीं तो वधु 44 लोग रिकवर थया। कर्नाटक में एक्टिव केस की संख्या 1,515 पहुंची। राजधानी दिल्ली में कोरोना ना नवा 501 केस नोंधाया। कोरोना थी एक पण दर्दी नुं मौत नहीं तो छेल्ला 24 कलाक में 290 लोग रिकवर थया। दिल्ली में हाल 211 एक्टिव केस। विश्व में कोरोना वायरस अत्यार सुधी कुल 50,52,00,000 थी वधु केस नोंधाया। दुनियाभर में 62,24,000 थी वधु लोग जीव गुमाव्यो। 45,66,00,000 थी वधु लोग रिकवर थया।
चीनना शांघाई में कोरोना 19,000 करता वधु केस तो 3 लोगोना निपजा मौत तो शांघाई में मृत्यु पामेला कोरोना 3 दर्दीओए रसीओ लीधी नहोती। शांघाईनी होस्पिटल में 16 दर्दीओनी हालत गंभीर। अमेरिका में अत्यार सुधी कुल 8,23,00,000 वधु केस नोंधाया। 10,00,000 वधु लोगोना कोरोना थी मौत तो 8,02,00,000 वधु लोगो थया रिकवर। ब्राजील में कोरोना वायरस ना कुल 3 करोड़ थी वधु केस। अत्यार सुधी में 6,62,000 थी वधु लोगों ना मौत। 2,92,00,000 थी वधु लोगों रिकवर थया। तो फ्रांस में कोरोना ना कुल 2,77,00,000 थी वधु केस। अत्यार सुधी में 1,44,000 थी वधु लोगों जीव गुमाव्यो तो 2,51,00,000 थी पण वधु लोगों रिकवर थया। रशिया में कोरोना वायरस ना कुल 1,80,00,000 थी वधु केस। रशिया में अत्यार सुधी में 3,73,000 थी वधु ना मौत तो 1,73,00,000 थी वधु लोगों स्वस्थ थया। स्वीडन में धर्मग्रंथ की कॉपीओ सड़गावा पर संग्राम। पाछळ मोटा गेम प्लान की शंका व्यक्त कराई। केटलाक वीडियो में प्रदर्शनकारी आगजनी करता जोवा मळ्या। स्वीडन ओरब्रो शहर में प्रदर्शनकारी पुलिस वाहन पर उतारियों पोतानो गुस्सो तो बीजी तरफ पुलिस पण कर्यो लाठीचार्ज। पत्थरमारा में 12 पुलिसकर्मी घायल। युद्धना महामंत्री की चेतवनी। रशिया युक्रेन युद्ध ने कारण दुनिया 1.7 अबज लोग पर गरीबी और भूखमरा संकट। वर्ष 2022 प्रारंभ थी घऊ और मका भाव में 30% वारो तो युद्ध ने कारण निकास घटी। युक्रेन पर आज यूएन सुरक्षा परिषद में चर्चा थे। बैठक में युक्रेन में चली रहे युद्ध दरमियान मानवीय परिस्थिति पर चर्चा थे। रशियाना राष्ट्रपति पुतिन युक्रेन पर परमाणु हुमला आदेश आप सके। पुतिन काला समुद्र में रशियन युद्ध जहाज मोस्कवा पर थे हुमला थी नाराज। रमजान कादिरोवे युद्ध की शुरुआत में पुतिन ने कहूं कि युक्रेन युद्ध में प्रवेशवा मांगे परंतु हवे पुतिने रमजान कादिरोव ने गुप्त मिशन पूर्ण करने आदेश आप। युक्रेन पर रशिया की सेना हुमला करो तेज लीव पर रशिया मिसाइल थी करो हुमला। आ हुमला में 7 लोगों निपजा मौत। युक्रेन के शहरों में धधकता आग जेवी परिस्थिति। डोनेत्स्क में आखी रात थया धड़ाका तो खार्किव में एक घर पर बॉम्बमारो थता 2 लोगोना मौत। रशिया युक्रेन में हुमला तेज कर्या। लीव पर मिसाइल हुमलो। इरपेन में 269 ना मौत। रशियन सेनाए पण लीव शहर पर मिसाइल हुमलो कर्यो। रशियन सेनाना आ हुमला में युक्रेन द्वारा 7 नागरिकोना मौत थया होवानो दावो करवामां आव्यो। अमेरिकी राष्ट्रप्रमुख जो बाइडन युक्रेन जशे तेवी खबर निकली। अफवा। अमेरिकी राष्ट्रपति युक्रेन नहीं जाय। जेलेंस्कीए युक्रेन आवा आप्युं हतुं आमंत्रण। रशिया द्वारा तीव्र हुमलाओ वच्चे युक्रेन में हवाई हुमलानो एलर्ट जारी करवामां आव्यो। युक्रेन सरकारे रशियाना कब्जा हेठळना खेरसन अने क्रिमिया सिवाय समग्र देश माटे हवाई हुमलानी चेतवणी जाहेर करी। पूर्वीय भाग में घणी दिशामां युक्रेन तरफथी आपवामां आव्यो एलर्ट। रमजान कादिरोव दहशतनो इंटरनेशनल चेहरो। चेचनियानु करे छे प्रतिनिधित्व परंतु दुनिया सामे केटलाय मानवाधिकार समूह कादिरोव ने पुतिन्स अटैक डॉग कहीने बोलावे छे। रशिया सामे पश्चिमी देशों प्रतिबंधो निष्फल साबित थया। रशियन प्रमुख नुं निवेदन विश्व बजार में रूबल वधु मजबूत। रशियाना सौथी मोटा युद्ध जहाज मोस्कोवाना विनाश की झलक सामे आवी। रशियानी कैद में जापोरिजियाना 69 नागरिकों। युक्रेन दावो करे छे के तेना मिसाइल हुमला थी मोस्कोवा डूबी गयो। जारे रशियानु कहेवुं छे के ते आगना कारणे डूब्युं युक्रेनना हुमला थी नहीं। मारियुपोलना स्टील प्लांट में हजु पण सैकड़ों लोग छुपायेला। तेमना माटे मानव कोरिडोर बनावा मांग उठी। युक्रेन पर परमाणु हुमला खतरो वधी रह्यो छे। रशियाना TU-160 बॉम्बर्स ने रशिया युक्रेन बॉर्डर पास जोवामां आव्या। आ जेट्स नो उपयोग परमाणु बॉम्ब वहन करवा माटे थाय छे। युद्ध में हजारों रशियन सैनिकों ना मौत थया। जे बाद मानवाधिकार संगठने रशिया पर 16 वर्षना बाळकों ने सेना में भर्ती करवानो आरोप लगाव्यो। नाटो सभ्य पद के जेना माटे युक्रेनना प्रमुख जेलेंस्कीए युद्धनी धमकी आपी हती। ते नाटो तरफथी हजु पण योग्य शस्त्रो प्राप्त थया नथी। हवे जेलेंस्कीए युरोपियन युनियनना सभ्य पद माटे फॉर्म भर्यो। तुर्कीए पोताना पड़ोसी देश इराकमां घुसीने पीकेकेना कुर्द विद्रोहीओ पर हुमलो कर्यो। तुर्कीए दावो कर्यो छे के इराकमां बैठेला कुर्द लड़ाकुओ तुर्कीमां आतंकी हुमलानी साजिश रची रह्या हता। उत्तर कोरियाना शासक किम जोंग उने नवा घातक हथियारों परीक्षण कर्यू। वधु एक मिसाइल टेस्ट करी किमे अन्य देशों ने ऊंघ हराम करी दीधी। नवी मिसाइल परमाणु हथियार लईने उड़ान भरवा सक्षम।
इजराइले आर्यन बे नामना पोता ने नवी एर डिफेंस सिस्टम ने टेस्ट करी पूरी दुनिया में खड़बड़ाट मचावी दीधो। दावो करायो कि आ सिस्टम आकाश में उड़ता रॉकेट ड्रोन अने मिसाइल ने लेजर बीम थी तोड़ी शके छे। ब्रिटेनना प्रिंस हेरी और तेमनी पत्नी मेगन मर्केले युद्धनी मार सहन कर रहेला यूक्रेन समर्थन कर्यु। हॉलेंडना हेग शहर में बने एक कार्यक्रम में उपस्थित रहा था। आ कार्यक्रम में केटलाय देशों दिव्यांग सैनिकों पोतानो हुनर बताव्यो। खास अवसरे बने यूक्रेन ने तमाम प्रकार की मदद नो विश्वास अपाव्यो। यूक्रेन खार्किव में स्कूल अपार्टमेंट ने रशिया निशान बनाव्यु। 5 लोगों की मौत। यूक्रेन में जवाबी हुमला माटे हथियारों की अछत। रशियानी मिसाइलों खार्किव में मचावी तबाही। बिल्डिंग होय के ऐतिहासिक इमारतों बधुज काटमाळ में फेरवी दीधु। चौतरफ बर्बादी दृश्य जोवा मळ्या। यूक्रेन रशिया युद्ध ने 1.5 महीनो वेधवा छता खार्किव में हजू पण जोवा मळी रह्या छे तबाही दृश्य। रशियाए फरी एक बार रहेणाक विस्तार पर हुमलो करता 5 लोगों निपजा मौत। यूक्रेन की सेना शोधी शोधी रशिया सैनिकों ने करी रही है सफायो, तो बीजी तरफ 9 मे पहला पोतिन यूक्रेन युद्ध खत्म करने की फिराक में। रशिया यूक्रेन युद्ध में अत्यार सुधी में यूक्रेन 18 शहरों संपूर्णपणे नाश पाम्या। हजू पण ज़ेलेंस्की हार नहीं मानी रहा। रशिया यूक्रेन बंदर शहर मारियुपोल पर कब्जो जमाव्यो होवानो दावो कर्यो। रशियाए हवाई हुमलाओ वधु तीव्र कर्या। 7 सप्ताहथी चाली रहेला युद्ध में मारियुपोल संपूर्ण दबा। तबाहीना सौम्य दृश्य जोवा मळ्या। उत्तरीय यूक्रेन चर्निहिव शहर विविध विस्तारों में तो पीछेहट करनारा रशियन सैनिकों लोकोना घरों में तोड़फोड़ करी हती। उत्तरीय यूक्रेनियन शहर चेर्निहिवनी बहारना विस्तारों खंडेर में जोवा मळ्या। नाश पामेला रशियन सेलिस्करी साधनोथी पथरायेला लैंडस्केप में अस्तव्यस्त दृश्य पीछेहटनो पुरावो हतो। यूक्रेने रशियानो एमआईएच हेलिकॉप्टर तोड़ी पाड्यानो कर्यो दावो, जेना काटमाळ साथे यूक्रेनना जवानो एक वीडियो कर्यो जाहिर। तो समाचार सुपरफास्ट में रोकाईशुं एक विराम माटे, अन्य समाचार आ विराम बाद। तो ब्रेक बाद फरी आपनुं स्वागत छे। वधु नजर करीए समाचार सुपरफास्ट पर। स्मार्ट सिटी में वडोदरा देश में प्रथम क्रमांके आव्यो। गवर्नेंस स्थित जीआईएस प्रोजेक्ट की 100 सीटी पैकी वडोदरा शहर की प्रथम पसंदगी थी। पेट्रोलियम मंत्री वडोदरा मनपा कमिश्नर शालिनी अग्रवाल ने एवोर्ड आपी सम्मान कर्यो। मोरबीना माळियाना पोड़की गांव पाणीनी समस्याथी ग्रामजनों ने मुश्केली। ग्रामजनो वेचातो पाणी लेवा माटे मजबूर बन्या। गाम में छेल्ला 2 महीनाथी पीवाना पाणी माटे ग्रामजनोना वलखा। अनेकवार रजूआत करवा छतां कोई कामगीरी नहीं। सूरत में श्रमजीवी परिवार की बाळकी साथे दुष्कर्म की घटना। 4 वर्षीय बाळकी घर की बहार रमी रही थी, त्यारे 40 वर्षीय व्यक्ति अपहरण कर दुष्कर्म आचर्यु। परिवार ने जाण थता पुलिस फरियाद नोंधावी आरोपी ने कराई धरपकड़। दमणथी वलसाड तरफ आती थाईलैंड की 5 युवती दारू साथ झड़पाई। पुलिस 40,000 विदेशी दारू साथ 5 युवती की धरपकड़ की। मोरबी में सरकारी मेडिकल कॉलेज मिले थी माटे आज कांग्रेस करशे धरना। आगामी 6 दिवस सुधी सरदार बाग पासेना सुभाषचंद्र बोसी प्रतिमा पासे धरना प्रदर्शन करशे। मोंघवारी मुद्दे राजकोट में महिलाओं अनोखो विरोध प्रदर्शन। तेलना खाली डब्बाओं माथी मूकीने गरबा रमी विरोध कर्यो। मोंघवारी पर नियंत्रण लावा माटे राज्य सरकार ने पगला भरवा मांग करी। डांग जिल्लाना बिरमाळ गामना लोकोए रस्ता मुद्दे विरोध कर्यो। आजादीना आटला वर्ष बाद पण पाका रस्ताओ न मळता कलेक्टर कचेरीए विरोध कर्यो। 7 दिवसमां पाका रस्ताओ नहीं बने तो आंदोलननी चीमकी उच्चारी। भरूचना अंकलेश्वरमां राज्यना पेट्रोकेमिकल मंत्री कनु देसाईनी बैठक। जिल्लाना तमाम उद्योग मंडळना मुख्य होद्देदारो साथे मंत्रीनी बैठक। विविध मुद्दाओ पर चर्चा विचारणा कराई। राज्य में 20-21 एप्रिले कमोसमी वरसाद की शक्यता। थंडरस्ट्रॉम एक्टिविटी कारण पवन फूंकाशे। केटलाक विस्तारों में 30-40 किलोमीटर की झड़पे फूंकाशे पवन। अमदावाद वडोदरा दाहोद गांधीनगर में मावठानी आगाही। तो समाचार सुपरफास्ट में अत्यारे फक्त आटलू ज। अन्य समाचारों आप जोता रहो न्यूज 18 गुजराती। नमस्कार।